मिक्सी चलने पे ये जार बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है। ये देखो दोस्तों, इसमें प्ले बनी हुई है काफ़ी। इसे हम खोल लेते हैं। तो खोलने के लिए कपली को क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो कपली खुल जाएगी, और कपली खोल के हम इसमें देखते हैं बुश कटा हुआ है कि साफट। तो ये देखो दोस्तों, इसके बुश कटे हुए काफ़ी ज़्यादा प्ले बनी हुई है। अब इसके बुश बदल लेते हैं हम। बुश को बदलने के लिए बैम्बू के ऊपर, किसी भी पाइप है बैम्बू के ऊपर जग को इस तरह से रख देना है, और ऊपर से कोई रोड लगा के हथौड़ी की सहायता से ठोकेंगे तो बुश नीचे की तरफ निकल जाएगा। ये इसका पुराना बुश है। अब इसमें ये वाला नया बुश लगाएंगे हम। बुश को लगाने के लिए सेम वही प्रोसेस रहेगा। बुश को इस तरह से रख लेना है, नीचे की तरफ बैम्बू लगाना है और ऊपर से ठोक देना है। बुश सेट हो गया है। अब इसमें इसकी साफट वापस लगा लेते हैं, और पीछे की तरफ से कपली खोली थी जो हम, कपली वापस लगा देंगे, और ये हो गया है ओके।